यार ये प्लेटिबस कोई एक्सपेरिमेंट तो नहीं? देखो तो सही, बत्तख, बीवर और ऑटर का मिक्स लग रहा है। मैमल होकर भी अंडे देता है। और सुनो, ये जहरीला भी है, लेकिन इसका जहर मुंह में नहीं, पैरों में है। दुश्मन को किक मारी और काम तमाम। दांत नहीं है, इसलिए खाना चबाने के लिए पत्थर यूज करता है। डाइव लगाते ही ये अंधा और बहरा हो जाता है। लेकिन सबसे खतरनाक, ये बिजली के झटके को फील कर सकता है। नेचर का करिश्मा या साइंस का सीक्रेट प्रोजेक्ट, कमेंट में बताओ।